स्वागत है जी आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग भाई? हो बात सब अच्छे होंगे भाई। सारा भाई आना राम राम। आज दिन के पहले उठ ये पहले इन ठीक करा के लिया जो दिन बारह निकाला गाड़ी में गाला। मोटरसाइकिल बारह निकाल दी टाफली में। अभी जल्दी से गाला गाड़ी और गाल दियो मोटरसाइकिल ने गाड़ी में और काठो बांध दियो ताकि राह में पड़ न जाए। और पापा अब ले जाएगा इन मोटरसाइकिल ने गाड़ी में गाल दियो। अब पापा ले गया मोटरसाइकिल ठीक करा एक से यार मोटरसाइकिल पापा ले गया गाड़ी में गला दियो। और मैं डांगरा लिए जोड़े देखो रोटी खाइए हो आगे। और अब पाथो डांगरा कंजार लाग रही हूँ। आज खुशी इतनी ज़्यादा हो रही है क्योंकि बहुत टाइम बाद लगभग महीनों हो जाते हैं मोटरसाइकिल खराब हो गया। लेकिन आज फाइनली पापा भी ले गए ऐसे ही करने 8-10 दिन लगेगा। लेकिन बाद में पाथो ले आऊँगा। कई कई चीज़ें खुशी इतनी ज़्यादा है कि बनना हो रही है आज। डांगर कौन लगन लाग रहा बैठा सारा दिन लिया पर देखा नहीं कर फोन और कौन फोन करके पूछाता ही बिना है तो बिना लाते हैं बिना फिर तो कौन ला दिया लम देख लिए लम को नहीं। अब जाना पड़ेगा जल्दी से चलना बड़ा मिला डांगना का ना आइयो देखो। और मम्मी गई डानी रोटी खान है बेटिया पानी मम्मी पिया दियो। हाँ डांगरा करना लाग रही हूँ डानी कानी क्योंकि थोड़ा टाइम होने लाग रही है तो डानी कानी ले जाऊँगा इतना टाइम हो जाएगा। तौड़ा तौड़ा ले जाऊँगा डांगरा लेके चल पड़े डानी कानी। और देखो हम कर लिया इन डानी कानी यहाँ पे। डांगरा लेके चल पड़े डानी कानी। ये देखो मिला डानी आगे।
डांगरा ने बांध दिया और बिना पापा चला रखे लाइन। वह 2 फावरा बिटिया बांध दिया। अब करूँगा एडिटिंग और वीडियो पूरा देखने खातर थारो बहुत बहुत धन्यवाद। मिलना है एक और न्यू वीडियो साथ, तब तक के लिए बाय बाय। अब करूँगा एडिटिंग और वीडियो पूरा देखने खातर थारो बहुत बहुत धन्यवाद। मिलना है एक और न्यू वीडियो साथ, तब तक के लिए बाय बाय।